बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि वहदा वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद व इज़ा मरिज़्तु फ़हुव यशफ़ीन। मैं तकरीबन 3-4 साल से मोहरों की बीमारियों में मुब्तला था। मैं लोअर दिल से ताल्लुक़ रखता हूँ। एक ऑपरेशन भी तकरीबन 2 महीने पहले कराया, लेकिन कुछ अफाका नहीं हुआ इससे। फिर एक साथी ने CPT के बारे में रहनुमाई फरमाई, तो हम इधर आके जो 2 दिन का इलाज हमने कराया, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की ज़ात से उम्मीद है बहुत बेहतरी महसूस करता हूँ। तकरीबन 95% मुझे बेहतरी आई है और अल्लाह से उम्मीद है इंशाअल्लाह इससे अल्लाह शिफ़ा देगा। तो जो भी साथी इस बीमारी में मुब्तला है तो इस सेंटर से रब्ता करें, इंशाअल्लाह ताला इसको अल्लाह सेहतियाबी अता फ़रमाएगा इंशाअल्लाह ताला। वस्सलाम।